नदी किनारे हरे भरे जंगल में एक छोटा सा घर था। उस घर में रहती थी रानो चिड़िया, मेहनती, भावुक और सबकी मदद करने वाली। उसी घर के पास पेड़ की जड़ों में एक बिल में रहता था जेरी चूहा। छोटा, समझदार लेकिन डरपोक। दोनों की दोस्ती पूरे जंगल में मशहूर थी। काले बादल छा गए हैं जेरी, लगता है जोरदार बारिश होने वाली है। तुम्हारा बिल वो तो नदी के पास है ना, पहले ही बहुत नीचे बना हुआ है। मुझे डर है इस बार पानी वहाँ तक जरूर पहुँच जाएगा। हाँ रानो दीदी, मैं बहुत डरा हुआ हूँ। याद है ना आपको, पिछले साल भी जब बारिश आई थी, मेरी सारी मेहनत, अनाज की बोरियां, कंबल, कुछ सूखे फल सब पानी में बह गए थे। इस बार ऐसा नहीं होगा। तू मेरे घर में चलकर रहना जब तक बारिश खत्म न हो जाए। चलो, ये बारिश शुरू होने से पहले तुम मेरा मेहमान बनो। मेरे पास बड़ा घर तो नहीं है, पर एक सूखा कोना है जिसमें हम दोनों आराम से रह सकते हैं। रानो दीदी, आप हमेशा मेरी माँ की तरह रहीं। आपका साथ मिलते ही जैसे डर भी डरने लगता है। और तू मेरे छोटे भाई जैसा है जेरी। चल चल जल्दी चलें, बारिश बस बरसने ही वाली है और इस बार तू भीगने वाला नहीं, मुस्कुराने वाला है। रात को तेज आंधी और मूसलाधार बारिश आई। जंगल के छोटे जानवरों के घर उजड़ने लगे, लेकिन रानो और जेरी एक दूसरे का सहारा बने रहे। हे भगवान, कितनी तेज बारिश हो रही है। नदी उफान पर आ गई है। जेरी, अच्छा हुआ हम समय पर पहुंच गए। बिल्कुल अंधेरा है और पानी की आवाज डरावनी लग रही है। डर मत जेरी, मैं यही हूँ। जब तक मैं जिंदा हूँ तुझे कुछ नहीं होने दूंगी। हाँ रानो दीदी, बाहर तो जैसे पानी की दीवारें गिर रही हैं। अगर मैं अभी भी अपने बिल में होता तो मैं बचता ही नहीं। वहीं बारिश के बीच ही जंगल का सबसे खतरनाक गूंडा आया। बिल्लू बिल्ला भूखा था और शिकार की तलाश में भटक रहा था। कहीं से चूहे की खुशबू आ रही है और साथ में चिड़िया की भी। आज बारिश में बढ़िया दावत मिलेगी। बिल्लू बिल्ला, जो हमेशा शिकार के मूड में रहता था, अब भीगते हुए धीरे धीरे रानो चिड़िया के घर की ओर बढ़ रहा था। उसके नुकीले पंजे, लाल आंखें और भीगी मूछें जैसे मौत का पैगाम लेकर आ रही थीं। अब तुम आराम करो, ये बारिश जल्दी थमेगी और फिर हम तुम्हारा नया घर बनाएंगे, ऊंचाई पर, जहाँ पानी कभी नहीं पहुँचेगा। आप सबसे अच्छी हैं रानो दीदी। बाहर बिल्लू बिल्ला पेड़ के पीछे से झांकता है। वो रहा मेरा शिकार, एक मोटा चूहा और एक भोली चिड़िया। दोनों एक साथ। बिल्लू की तो दावत लगने वाली है आज रात। बिल्लू रानो के घर के पास पहुंचकर चिल्लाता है, निकालो उस चूहे को, नहीं तो मैं तुम्हारा घर गिरा दूंगा। हे राम, ये तो बिल्लू बिल्ला है। जेरी, जल्दी छुप जाओ, वो तुम्हारे लिए ही आया है। नहीं दीदी, मैं तुम्हें मुसीबत में नहीं डाल सकता। इस बार मैं भागूंगा नहीं, मैं लड़ूंगा। दरवाजा खोलो, नहीं तो मैं तोड़ दूंगा ये पत्तों की दीवार। बिल्लू, ये मेरा घर है और मैं किसी डरपोक से नहीं डरती। अगर तूने एक कदम भी आगे बढ़ाया तो मैं तेरी आंखें नोच लूंगी। रुक जा बिल्लू, ये जंगल तेरा अकेले का नहीं है और ये घर मेरी मेहनत से बना है। कोई भी भूखा आता मैं उसे खाना देती, लेकिन तू तो चोर है, गुंडा है। मैं गुंडा हूँ? अच्छा, अब देखो मेरा पंजा। रानो एक जलती हुई लकड़ी उठाकर बाहर निकलती है। ये देख, आग से डरता है ना तू? दूर हो जा, वरना तेरे फर जलाकर भुर्ता बना दूंगी। अरे अरे, आग! तूने तो मेरे होश ही उड़ा दिए, लेकिन मैं वापस आऊंगा। सुन ले रानो चिड़िया, तू और वो मोटा चूहा बच नहीं पाओगे। बिल्लू बिल्ला वापस झाड़ियों में भागता है और नदी में फिसलकर गिरता है। देखा रानो दीदी, डर के मारे बिल्लू बिल्ला खुद ही नदी में गिर गया। बारिश रुकने के बाद रानो जेरी से कहती हैं, अब आप अपने लिए नया बिल बनाओगे या हमारे साथ ही रहोगे? अब मैं कहीं नहीं जाऊंगा, ये घर अब मेरा भी है। हम मिलकर इसे और मजबूत बनाएंगे। जंगल में कुछ दिनों की शांति के बाद बिल्लू बिल्ला वापस आ चुका था और इस बार वह खाली हाथ नहीं था। रानो चिड़िया, तेरे जैसी छोटी सी चिड़िया ने मुझे सबके सामने शर्मिंदा किया। अब मैं अकेला नहीं हूँ। इस बार मेरे साथ है मेरा साथी झब्बू लोमड़ी। अरे बिल्लू, इस बार घर नहीं जलाएंगे, दिल जलाएंगे। पहले उसे डराएंगे, फिर उसका वो मीठा घर हथियाएंगे। रात का अंधेरा फैल रहा था और दोनों चालाक शिकारी नदी किनारे रानो चिड़िया के घर के पास पहुंच चुके थे। जेरी, देखो ना, अब तो हमारे पास इतना अनाज है कि पड़ोसी चूहों को भी दे सकते हैं। हाँ दीदी, तुम्हारी मदद से मेरी जिंदगी बदल गई। अब मैं भी दूसरों की मदद करना चाहता हूँ। तभी बाहर से अजीब आवाजें आती हैं, पत्तों की सरसराहट, लकड़ियों की चरमराहट। कोई है बाहर? तुम्हारा अंत करीब है। छोटे घरों में रहने वाले दिल वाले अक्सर कुचले जाते हैं। बिल्लू जोर से दरवाजा पीटते हुए बोलता है, इस बार मैं तुम्हें और उस मोटे चूहे को सबक सिखा कर रहूंगा। बिल्लू, तूने पिछली बार आग देखी थी, इस बार तू जंगल की एकता देखेगा। तभी पास के झाड़ियों से कबूतर, तोता
कौवा, बुलबुल सभी पक्षी एक साथ वहाँ आ जाते हैं। इस जंगल की रानी रानो चिड़िया है और हम सब उसके साथ हैं। अब तू अकेला है बिल्लू। बिल्लू और झब्बू डरते हुए एक दूसरे को देखते हैं। बिल्लू, चल भागते हैं, ये तो पूरा जंगल खड़ा हो गया। बच्चों, मैं तो मजाक कर रहा था, चला जाता हूँ। और इस तरह बिल्लू बिल्ला और झब्बू लोमड़ी को भागना पड़ा। एकता और साहस के आगे उनके इरादे चूर हो गए। रानो चिड़िया और जेरी चूहे की दोस्ती जंगल के बच्चों की कहानी बन गई।